बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू एनिमल सक्सेस यूट्यूब चैनल। व्यूअर्स, मैं हूं राना ज़ैनुल आबिदीन और लोकेशन है जी डिस्ट्रिक्ट विहाड़ी। बकरियों के लिए स्पेशल खुराक जो है आज तैयार करवाई है, इसकी सारी डिटेल जो है आपके सामने रखूंगा कि किस तरीक़ेकार से मैंने ये तैयार की और क्यों इसकी ज़रूरत पेश आई। तो वीडियो कंप्लीट देखिएगा। बड़ी वीआईपी किस्म की खुराक है, आपके सामने जो है बकरियों को डालूंगा और वो इसको खाएंगी भी। आज फर्स्ट डे है। हुआ इस तरह से कि जो लास्ट ईयर यानी पिछली सर्दी में जो गवारा हमने परचेज़ किया, गवारे का भूसा जो है वो कोई इतनी अच्छी क्वालिटी का नहीं था इस दफ़ा। उससे पिछले साल जो है वो बड़ा वीआईपी किस्म का था, यानी बारीक था और उसमें फली जो है वो ज़्यादा थी। वो जानवरों ने बहुत ज़्यादा खाया और उसमें वेस्टेज जो है वो ना होने के बराबर था। ये कह लें कि 2-3% वेस्टेज था। एक मन में से अगर हम ये लगा लें तो 1 से 1.5 केजी ज़ाया होता था, इससे ज़्यादा ज़ाया वो नहीं होता था। लेकिन जो इस दफ़ा आया वो उसके अंदर उसकी जो शाख थी, तना जो था, वो डंडे से जो थे वो ज़्यादा मोटे थे, जानवर उसको नहीं खाते थे। याद रखिएगा, तूड़ी के अंदर जो मोटी शाख होती है ना, उसको जानवर नहीं खाता। तो इस दफ़ा जो है वो बहुत ज़्यादा तादाद के अंदर जो है मोटी शाखें जो हैं वो गवारे के भूसे के अंदर मौजूद थी, इसलिए उसमें वेस्टेज जो है वो तकरीबन 40% थी इस दफ़ा जो है। तो हमने बहुत ज़्यादा वेस्ट भी किया सर्दी में, जो बच जाता था उसको जो है वो हमारे किसी काम का नहीं रहता था। फिर मैंने उसको रोक लिया, यानी कुछ थैले मेरे पास मौजूद थे, तकरीबन जो है वो 15 थैले थे और वो कह लें कि 8 मन तोड़ी थी, 8 मन मेरे पास मौजूद थी। तो रिसेंटली जो है मैंने ये फ़ैसला किया कि मैं जो है इसको मेरा ये इरादा था कि वनडे के अंदर पिसवा के ना इसको ये जो ग्राइंडर होते हैं बड़े, उनमें से पिसवा के इसको किसी वनडे में यूज़ किया जा सके। क्योंकि मैंने ये देखा, मैं फिर किसी वीडियो में डिटेल बताऊंगा कि जो हमें बाज़ारी वनडे मिलते हैं उनमें क्या कुछ होता है। तो वहाँ से आइडिया ये मेरे जहन में आया कि हम इसको इस्तेमाल में तो ला सकते हैं। तो मैंने जो है हमारे एरिए के अंदर जो वंडा तैयार जिससे मैं करवाता हूँ भाई से, उनसे मैंने मशवरा किया। उन्होंने कहा जी इसका हल है, और हल ये है कि आप यहाँ पे ले आए, हम उसको जो है मशीन में से गुजारेंगे, चक्की में से उस तूड़ी को, जो मोटी तूड़ी थी, और वो बारीक हो जाएगी। ये आप देखें, हमने इसको उसमें से गुजारा है। ये कह लें कि अब आपको अंदाज़ा मैं लगाऊं कि बड़े मोटे मोटे डंडल इसके अंदर थे। ये कह लें कि इससे भी ज़्यादा मोटे थे, इस तरह की लंबाई के थे इस तूड़ी के अंदर, गवारे के अंदर मौजूद थे। लेकिन अब ये बिल्कुल इस तरीक़ेकार की हो गई है। ये इतनी बारीक जो है उस चक्की में से गुजारने के ऊपर ये हो गई। अब वेस्टेज जो होती थी वो इसलिए होती थी कि सख्त जो इसके अंदर तने थे, मोटे तने थे, और दूसरा बारीक सा पाउडर था। ये कह लें कि पत्ती जो भुरी हुई होती है, पाउडर बना हुआ, वो भी वेस्टेज में जाता था। तो उन्होंने मुझे ये मशवरा दिया कि आप चक्की में से गुजार के इसको बारीक करवा लें। दूसरा, अगर आप और बेहतर करना चाहते हैं कि फिर भी ये वेस्टेज ना हो, इसमें से 0% वेस्टेज हो जाए, तो आप इसको शीरा लगवा लें। यानी शीरा राप जो वनडे के अंदर इस्तेमाल होती है ना, क्योंकि मिठास होती है उसमें से, वो हम जो है इसको एक नॉर्मल क्वांटिटी के साथ उसमें डाल के मिक्सचर में तूड़ी को, यानी बारीक करने के बाद तूड़ी को हमने मिक्सचर में डाला और इसको शीरा लगा लिया। और ये एक मन में तकरीबन 4 केजी औसतन हमने शीरा डाला है। ये देख लें जी। तो इस तरह का ये तैयार हो गया है। अभी मैं आपके सामने भी जानवरों को डालूंगा। मैंने एक दफ़ा पहले डाला भी है, जानवरों ने बड़े शौक से खाया, और डाला मैंने इसी तरीक़ेकार से, थोड़ा सा वेस्टेज 0 आई है। तो मेरा प्लान ये है कि मैं एक टाइम जानवरों को ये डाला करूंगा। मेरे पास मूंगी का भूसा भी मौजूद है, एक टाइम उसको मैं खिलाया करूंगा। और ये गवारे के भूसे के अंदर ये क्वालिटी होती है कि ये थोड़ा खाने से जानवर जो हैं वो ज़्यादा अपना पेट फिल कर लेते हैं, यानी ये ताकतवर है। इसके अंदर ये कह लें कि न्यूट्रिएंट्स की मिकदार ज़्यादा है, जानवर ज़्यादा सेहतमंद होते हैं। और अब तो इसको शीरा लग चुका है, मिठास लग चुकी है, शुगर लग चुकी है, जो कि सबसे इमीडिएट सोर्स है एनर्जी का। आप देख लें, इन्होंने खाया हुआ है। चलें, या बाहर जानवर इसको बड़े शौक से खाते हैं। ये अब इसको कुछ इधर डाल देते हैं। पहले भी मैंने ऐसे ही किया है कि 2 जगह पे मैंने डाला, पानी वाफर होना चाहिए साथ, और जानवरों ने इसका सफाया कर दिया। ये लें, ये देख लें, ये छोटा बच्चा जो है वो भी कैसे खा रहा है इसको।
एक चीज का ख्याल करना, ये एक कह लें कि मेरे माइंड के मुताबिक एक नया आइडिया है। यहां से जो है हम एक और फीड भी तैयार करने की जानब जाएंगे। जब करूंगा तो वो भी आपको बताऊंगा डिटेल जो है कि कैसे हम अपनी वेस्टेज को मिनिमम कर सकते हैं, अपनी फीडिंग कॉस्ट को कम कर सकते हैं, कम पैसों में जानवरों को पाल सकते हैं। अब ये हुआ क्या कि ये कह लें कि मेरा तकरीबन वेस्टेज ही था, ये 8 मन जो है, इसको मैंने इसमें से गुजार लिया, ये चक्की में से मेरा खर्चा आ गया इसके ऊपर तकरीबन 5,000 रुपया 8 मन के ऊपर। ये बारीक हो गई तूड़ी, बारीक शेप में चली गई सारी, और इसको सीरा लग गया। अब ऐसे ही मैं जानवरों को खिलाऊं या इसमें दलिया डाल दूं, यानी गंदम का दलिया करवा के बारीक वंडा जो है वो जानवरों को खिला दूं, या ऐसे ही, दोनों सूरतों में जानवर इसको खाएंगे। हमने जानवरों को वंडा तो देना ही होता है। बेहतर है कि ये इस तरीक़ाकार से अगर दे दिया जाए तो मेरा ख्याल है कि ये ज़्यादा से ज़्यादा, मैं फिर कह रहा हूं, ज़्यादा से ज़्यादा जानवर जो है ½ kg खाएगा इसको, इससे ज़्यादा नहीं खा सकता, क्योंकि इसमें न्यूट्रिएंट्स की मिकदार जो है बड़ी अच्छी हो गई है। शुगर यानी सक्रोज की शक्ल में, जो कि सबसे कह लें कि बेहतरीन जरिया होता है एनर्जी पहुंचाने का जानवर को। पानी, ये मैंने तकरीबन कह लें कि कुछ घंटा पहले मेरे पास आई है, तजर्बाती तौर पे मैंने इतनी जितनी अब डाली है, पहले भी डाली, जानवरों ने सफाया कर दिया, कोई वेस्टेज नहीं हुआ। पानी मैंने तब भर दिया था ताज़ा, तो तकरीबन ये आधा पी चुके हैं। इस साइड पे भी बाल्टी मौजूद है, दूसरी साइड पे भी मौजूद है। तो मैं अब ये करूंगा कि एक टाइम इसको यूज करूंगा, एक टाइम मूंगी का भूसा इस्तेमाल करवाऊंगा। तो ये मेरे लिए तो ये समझ लें कि ये 5,000 लगाने से मेरा तकरीबन 10-12 हज़ार बच गया, वरना ये 10-12 हज़ार मेरा वेस्ट हो चुका था। मैंने रोका भी इसलिए था, जानवर इसको खा नहीं रहे थे, ज़ाया हो रहा था, जानवर जो है वेस्टेज में सारे इसको वेस्ट किए जा रहे थे। तो आपके साथ भी शेयर करने का मकसद ये है कि अगर इस तरह की सूरत हाल है, हो सकता है कि कुछ दोस्तों के पास जो है वो इस दफ़ा का गवारा जो है उसका भूसा मौजूद हो या इस तरह का मिल रहा हो, तो ये तमाम भूसों से बेहतर है, गवारा मूंगी से बेहतर है। बेशक हम मूंगी डाल रहे हैं क्योंकि सीजन है मूंगी का, लेकिन जानवर उससे इतने सेहतमंद नहीं होते, उतना अच्छा रिजल्ट उसका नहीं है जितना अच्छा रिजल्ट इसका है, गवारे का है। और फिर ऊपर से जिस तरीक़ेकार से इसको ट्रीट किया गया है, आपको सारी डिटेल मैंने बताई है, इस तरीक़ेकार से इसकी अहमियत और भी बढ़ जाती है, जानवरों की तमाम तर ज़रूरियात इससे पूरी हो जाती हैं। तो ये आसान सा हल है। तो मेरा ये कह लें कि बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो गया इससे। मैं इंशाल्लाह आने वाले दिनों में जो ही जानवर इसको खाएंगे, अभी ये देख रहे हैं आपके सामने 2-3 मिनट हो गए जानवर खा रहे हैं, जो ही जानवर इसको खाएंगे इसके जो रिज़ल्ट आएंगे, जो इसके नताइज आएंगे, वो भी आपको बताऊंगा। एक चीज़ का एहतियात कीजिएगा, मैंने वो भाई कह रहे थे कि हम इसको शीरा ज़्यादा लगा देते हैं, मैंने कहा नहीं, गर्मी का मौसम है, हमने बहुत ज़्यादा शीरा नहीं लगाना, मुनासिब मिकदार सिर्फ इतनी सी लगानी है कि जानवर खुश होकर खा लें। क्योंकि आपको पता है कि जब थोड़ी सी मिठास होती है हम इसमें नमक वगैरह भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने नहीं किया, मैंने सिर्फ और सिर्फ शीरा लगवाया है इसको। सारी चीज़ें ऐड हो सकती हैं अगर हम करना चाहें। ये तजर्बा था, ये कह लें कि फर्स्ट टाइम मैंने इस तरह की फीड प्रिपेयर की है। इंशाल्लाह ताला आने वाले दिनों में इससे भी बेहतर करने की कोशिश करेंगे, ताकि एक ही फार्मूलेशन में ये कह लें कि TMR शेप बन जाए, एक ही चीज़ हो, उसके अंदर वंडा भी हो, दाना भी हो, और इनका कह लें कि फूडर चारा भी मौजूद हो। तो उम्मीद है जी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। इस तरह की मज़ीद वीडियोज़ के लिए एनिमल सक्सेस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। फ़ी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।